हीरो होंडा का सीडी डीलक्स बहुत ही पुराना गाड़ी है। तो हम लोग खुले सिर्फ दोस्तों पलक का जो थ्रेड है ना, पलक स्लिप हो गया था, ठीक है ना। इसमें पलक शॉर्ट होने का प्रॉब्लम था। तो जिनका गाड़ी हफ्ता 10 दिन में पलक शॉर्ट हो जाता था, क्या होता, पलक साफ सुथरा करता था, फिर चलता, फिर नया लगा देता, ऐसा काम करता था। तो ज़्यादा खुलने का कारण क्या हो गया, स्लिप हो गया। तो बोले बना देना इसका चुड़िया। तो इसके लिए तो हेड खोल के ले जाना पड़ेगा लेग में दोस्तों। तो जैसे हम लोग हेड निकाले, हेड ओपन करने का बाद सिलेंडर का, जब सिलेंडर रह गया पिस्टन थोड़ा ऐसा हाथ से मिलाते हैं दोस्तों, तो आप देखते पिस्टन ऐसा हिलता है। तब क्या करेंगे, और पलक जो शॉर्ट होने का कारण था पिस्टन के साथ दोस्तों, तो हम लोग इसलिए पिस्टन नया डाल देंगे ना। सिर्फ पलक का थ्रेड बनाने आया था, मगर देखते पिस्टन में ही प्रॉब्लम, इसलिए बदल देंगे। और ये हो गया दोस्तों लॉक किट एडीसीडी डिलक्स का, ठीक है ना। तो हम लोग कोशिश किए थे मिंडा कंपनी का, देखिए 805 का, ठीक है ना। तो दोस्तों सेम दाम है, 40 रुपये का डिफरेंस है। इसलिए हम सोचे नहीं 40 रुपये के लिए मिंडा नहीं लगाएं, हीरो कंपनी का ही लगा लेते। अगर 100 रुपया डिफरेंस होगा तो मिंडा का लगा देते। जिनका गाड़ी उनको हम बोले थे भैया मिंडा का लगा देते, सस्ता ही पड़े, बोले ठीक है लगा देना। मगर दोस्तों देखते जो सेम दाम है, इसलिए हम लोग हीरो का लगा दिए, ठीक है ना। तो अभी क्या करेंगे, हम लोग फटाफट से फिट करते हैं। मेरा आदमी भी काम कर रहा है, इधर ही मेरा सिलेंडर अच्छा से बोर किया है, ठीक है ना। इधर गाड़ी वॉश हो रहा है, तो फटाफट से हम लोग फिट करते हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो फटाफट से हम फिट करते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आधा घंटा का अंदर फिट कर देंगे, ठीक है ना। ताकि अंदर में गलबल से हवा में रहे 220% इसलिए आवाज़ आ रहा है। तो फटाफट से हम इसको देखिए, चेकिंग भी यहाँ पे हम डाल दें, लॉक भी डाल दें और यहाँ पे ऑयल भी डाल दें। तो फटाफट से हम लोग फिट करते हैं इसको। तो दोस्तों देखिए रोलर लग गया, ठीक है ना। हेड गिस्किस फंस चुके हैं, ये फुटस्टॉप का कवर भी फंसा दिए। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, हेड फंसाएंगे। तो देखिए ये बिल्कुल अच्छा से वॉश कर दे, फुटस्टॉप का रबर बिल्कुल काट गया था ही नहीं। तो हम लोग टाइमिंग पिन को फंसाते, अरे सही से पकड़ो, थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, जगह बहुत कम है ना दोस्तों, इसलिए। चलो इधर का काम लगभग कंप्लीट। तो आगे इंजन ऑयल डाल देते हैं ना, वीडोल कंपनी का। इसका कलर दिखाते हम दोस्तों, देखिए इसका कलर खून जैसा कलर है, ठीक है ना। गाड़ी भी पुराना, वीडोल डाल दे ताकि थोड़ा मोटा सही रहेगा। तो दोस्तों जिनका गाड़ी है उनको भी थोड़ा दिखा देते, गाड़ी ओनर को भी दिखा देंगे, ठीक है ना। ये गाड़ी ओनर बैठा हुआ है। तो दोस्तों अभी करते स्टार्ट, ठीक है ना। अभी हम लोग फिर देखेंगे इसमें हो जा भाई। तो थोड़ा पिकअप देंगे, देखिए हाथ मेरा देखिए, इसमें इंजन ऑयल ऊपर उठता है या नहीं ये देखना चाहिए। अगर उठा तो सही है, नहीं उठा तो दिक्कत है। तो दोस्तों देखिए बिल्कुल सही इंजन ऑयल उठता है, एकदम बिल्कुल सक्सेस है, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों गाड़ी भी ट्रांस हो गया, जो भी काम है हम लोग थोड़ा बहुत कर देते, ठीक है ना। फिर इसको करेंगे वॉशिंग। पलक का जो थ्रेड है ना वो स्लिप हो गया था, मतलब इसमें पलक शॉर्ट होने का प्रॉब्लम था। तो जिनका गाड़ी उन्होंने खुलता था, लगाता था, मतलब साफ सुथरा करके लगाने से स्टार्ट हो जाता 2-4 दिन। तो ऐसा क्या होता है, खुलते लगाने में ज्यादा खुलने का कारण क्या होगा, इसका जो चूड़िया है स्लिप हो गया था। इसलिए हम लोग को हेड खुल के किसान लेना पड़ा। जैसे हेड हम लोग ओपन करे, ओपन करने का बाद देखते दोस्तों, जैसे हेड हम लोग खुलने का बाद देखते पिस्टन ऐसा हिलता है। अब क्या करेंगे, पिस्टन जब हिलता है तो मोबाइल तो थोड़ा बहुत चाटेगा, इसलिए पलक शॉर्ट होने का प्रॉब्लम आ गया। तो इसलिए हम लोग दोबारा इसको क्या किया, खुलने के बाद पिस्टन डाल दिए, ठीक है ना। इसमें गैस का ब्लॉक लगा हुआ था, ब्लॉक सही में जैसे काटिंग में लेद में काटिंग में बैठा था। तो जैसा एक बार 50 किया सही नहीं हुआ, 75 का लास्ट में 100 में लगा दिया, 100 में सक्सेस हो गया। इसका नेक्स्ट टाइम में जब खुलेंगे सिलेंडर आपको बदलना पड़ेगा। तो अभी बिल्कुल टाइम से पलक भी डाल दिया, थ्रेड भी बन गया, बहुत सारा टाइमिंग किट लगा दिए, वॉल सेल लगा दिए, बहुत सारा चीज लगा दिया। आगे वाला सॉकर का काम किया, जिन्होंने वॉल सेल लगा दिए, वीडोल का इंजन ऑयल डाल दिए। करीब दोस्तों इसमें बॉडी का काम हुआ, डेवलप का काम हुआ, टाइमिंग चेंज का काम हुआ। तो साउंड का बिल्कुल से होगा, करीब 4000 का आसपास बिल हुआ, 3900 कुछ रुपये बिल हो गया टोटल। खुले थे सुबह हम लोग दूसरा काम में भी फंस गए थे और टाइम लग गया। तो हम
अभी करते स्टार्ट, इसको वॉश कर दे, बाहर निकलते, ठीक है ना, स्टार्ट करते। स्टार्ट करें, देखिए पहले टंग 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 सा होता, टाइमिंग चेंज करा था, इसका रोला रोला टोटल करता, बिल्कुल सही हो गया। इसको कर लीजिए बंद हो गया। अभी इसका रोला सब देना था, ठीक है ना। तो ये देखे, तो नजदीक आओ, ये रोला बोलोक का जो सिलेंडर में था, बोलोक में रोलर देखे, ये देखे टाइमिंग की पूरा लग गया। और इसका जो चाबी की थे, ये हीरो कंपनी का जेन्युइन लग गया, ठीक है ना, हीरो कंपनी का जेन्युइन लग गया चाबी की। दो चाबियाँ दिखता है, तेल पे न खुलेगा, ये खुलेगा, पीछे वाला ढुला लगने वाला गया, ये हो गया डब्बा, हीरो कंपनी यही लगा है। अब इसका बहुत आदमी लीज बोलेगा, हम लीज भी दिखा सकते हैं। 800 का लिस्ट है, ठीक है ना, हम लोग फिटिंग करके 100 रुपया ज़्यादा लेते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल टांस हो गया, फिर से एक बार स्टार्ट करते इसको, बिल्कुल टांस का साउंड भी सही सुनाई था ना साउंड। तो दोस्तों तो रात भी काफ़ी हो गया, वॉच भी कंप्लीट। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों पार्ट का 1-2 वीडियो हम लोग अपलोड करते रहते हैं हमेशा, जैसे टाइम मिलता है इसे हम लोग वीडियो बना के अपलोड करते हैं। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, मिस करने से दिक्कत होगा। कैसे पार्ट का 1-2 वीडियो हम अपलोड करते हैं, जैसा प्रॉब्लम होता है या झटका मारता है या करंट छोड़ दिया इसका वार्निंग, जैसा हम लोग को प्रॉब्लम होता है, टाइम जैसा मिलता है वैसे हम लोग वीडियो बना के अपलोड करते हैं, ठीक है ना, ताकि हर आदमी को काम आए। कौन सा पार्ट्स का दाम कितना कितना हम लोग का मुफ्त, हर चीज़ हम शेयर करते हैं, ठीक है ना। अभी बहुत आदमी बोला इतना काम के इसका चार्ज कितना, तो दोस्तों 600 रुपया ओनली हम लोग का फिटिंग चल रहा है, 600 रुपया, ठीक है ना। तो दोस्तों इसमें वॉइस कंपनी का पिस्टन डालती है, ठीक है। तो हर चीज़ शेयर करते हैं, बहुत सारा वीडियो डाला है इस चैनल में, वीडियो देखिए, बहुत सारा वीडियो, वॉश होगा, पंचर होगा, हर एक चीज़, इंजन के बारे में, मतलब तेल ज़्यादा पीता है, कौन सा प्रॉब्लम क्या होता है, हर एक चीज़ का वीडियो मिल जाएगा, A to Z, इंजन के बारे में, शाम का जैसा वीडियो चाहिए वैसा वीडियो मिल जाएगा, एकदम पक्का। 2000 प्लस इस चैनल में 2000 प्लस वीडियो अपलोड हो चुका है, फिर भी आगे भी होते रहेगा। तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे, तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।